कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग अच्छे होंगे और स्वागत है आपका इस YouTube चैनल मेगा आर्थिक टेक्नोलॉजी फॉर ब्लाइंड। सो गाइस, तो कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग अच्छे होंगे, ठीक है। और तो आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ एक और एप्लीकेशन, जी हाँ, जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन में मिलियंस ऑफ रिंग टोन्स एंड मिलियंस ऑफ नोटिफिकेशन टोन्स लगा सकते हो। सो गाइस, तो ऐप का नाम है जज की स्पेलिंग है और सर्च करिएगा प्ले स्टोर पे ZEDGE, तो आपको इजीली मिल जाएगा। सबसे फर्स्ट एप्लीकेशन है, ठीक है। 27 MB की ऐप है ये, तो ठीक है। तो जज में जाने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं धीरे इसलिए बोल रहा हूँ कि रात हो रही है, ठीक है। रात हो रही है तो रात के समय तो कौन चलाता, कौन बनाता है, मैं बनाता हूँ बस, ठीक है। तो चलते हैं हम जज में, ठीक है। चलते हैं, ये स्टूडियो है तो मेरा। अरे भैया जी, ये है हमारा जज। यहाँ पर ऑथर इमेज, यहाँ से आप इसे लॉग इन कर सकते हो, ठीक है। वैसे ही आप लॉग इन यहाँ से कर सकते हो, यहाँ से कंटिन्यू गूगल लॉग इन कर सकते हो। मैं तो बिना लॉग इन करे चलाता हूँ। तो यहाँ पर है रिमूव एड्स, वीडियो वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन साउंड। हम नोटिफिकेशन साउंड्स में चलते हैं। तो ये आ चुकी है यहाँ पर सारी और रिंगटोन्स मेरी, ठीक है, ठीक है। तो गाइस देखिए, मैं चलाता हूँ आईफोन नोटिफिकेशन। ये आईफोन नोटिफिकेशन है। वाटर ड्रॉप, पानी गिर गया मेरे सिर पे। गाइस मैं गीला हो गया मजे लेने के लिए कह रहा हूँ गाइस। वाह, ये बहुत मस्त है गाइस। मैं इसे ही लगाऊंगा अपने नोटिफिकेशन पे। आवाज खराब हो रही गाइस। देखिए मैं दोबारा चलाता हूँ इसे। गला खराब है बच्चे का, गला सही कर ले, ठीक है। ये बच्चे का गला खराब हो रहा है तो इसलिए इसने रिकॉर्ड अच्छा नहीं किया। आईफोन रिंग था, डिंग, कान फट गया। तो कैसे बच्चा कैसे हंस रहा है, मस्त बच्चा ही है। मैं इसे नोटिफिकेशन सैमसंग देखते हैं। ये सैमसंग के मैसेंजर की रिंगटोन है, पिकाचू देखते हैं। वाह, ये बहुत मस्त है गाइस। मेरा गला खराब हो रहा है तो इसके लिए कर दो वीडियो को लाइक, और इस पिकाचू के लिए भी कर दो लाइक। ये बहुत मस्त है गाइस, मैं इसे चलाऊंगा। बस बस सुन लिया भाई, सुन लिया, सुन लिया भाई, रुक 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 रुक, बस स्टॉप तो सुन। सो गाइस, तो इसे कोई मत रखना और स्पीकर फटने के चांसेस है, ठीक है। तो इससे ही स्पीकर फटने के चांसेस है, तो मैं इसे नहीं रखूँगा। हम दूसरे चलाते चलिए। ये सैमसंग, ये तो आईफोन फिर से आ चुका है हमारे पास। मेरे पास तो आईफोन है भाई। ये हुई क्या था भाई गाइस, पुटिंग, ये क्या था गाइस। तो ये तो शायद ये बच्चा छींकने के लिए मैसेंजर नहीं देख, मैंने देख लिया। हाँ, ये क्या कोरोना फैला रहा है इसे, देख लो इसे, कोरोना फैला रहा है।
अरे बच्चे कोरोना दिख रहा है, निकल निकल निकल। हाँ, दोबारा चीख रहा है। हाँ, फिर दोबारा चीख रहा है। इसे भगा बच्चों को यहाँ से। ये आईफोन फिर से आ चुका है गाइस। हट, ये आईफोन को भगा दूँ मैं। बॉस यू हैव टेक्स्ट मैसेज। एक्सक्यूज मी बॉस, आई एम मेकिंग अ वीडियो। ठीक है गाइस, तो ऐसे मेरे पास मुझे इंग्लिश नहीं आती, मुझे इंग्लिश नहीं आ रहेगा, इस वजह से सही बता रहा हूँ मैं। ठीक है, भूत भूत है यहाँ, भूत। सो गाइस, तो ये थोड़ी डरावनी, आप इसे रख सकते हो, वैसे आपकी मर्जी है। देखो इस कैसे वो लगी आज मेरे। मैं मरने वाला हूँ, तो कृपया मेरे मरने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ठीक है, पूरा सैमसंग आ चुका है मेरे पास गाइस। मेरे पास सैमसंग का फ़ोन देखो, कितना बढ़िया फ़ोन है। देखिए, आहा, सैमसंग का फ़ोन है, पर मुझे गाइस आईफोन लेना चाहिए। ठीक है, ये बत्तख वाला आईफोन ले लिया हमने। चलो, आहा, ये बहुत मस्त है। हुई हुई, जो डेफिनेट देखते हैं। आहा, बहुत मस्त है। सो गाइस, तो देखिए मैं यहाँ पर आपको रिंगटोन, ये तो हम, अगर मैं आपको दिखाता रहा तो यहाँ पर ये बहुत लंबी वीडियो जाएगी, कम से कम 1 दिन की हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत मिलियंस ऑफ रिंगटोन्स हैं। एक्सप्लोर करते करते थक जाओगे आप, इतनी रिंगटोन्स हैं। पर तो मैं आपको रिंगटोन्स की झलक, जस्ट एक झलक दिखाता हूँ। ठीक है, तो मैं रिंगटोन्स में घुस चुका हूँ। ठीक है, तो मैं रिंगटोन्स में घुस चुका हूँ। पहले थोड़ा स्वाइप कर देता हूँ, कर रहा था ये। ठीक है, मैं ऐसे प्ले करता हूँ। मैंने चला तो गाइस, इस चैनल पे कॉपीराइट आ जाएगा। ठीक है गाइस, नहीं चलाऊंगा इसलिए। आईफोन देखते चलिए, नहीं चला सकता गाइस, कोई भी रिंगटोन मैंने यहाँ पर नहीं चला सकता। कॉपीराइट, ये मेरी माँ के बराबर है, चलिए देख सकते हैं आप। नहीं चला सकता गाइस, क्योंकि कॉपीराइट आने के चांसेस है। ठीक है, तो फिर कॉपीराइट रिमूव करना पड़ेगा, इसलिए मैं नहीं चला रहा। ये पापा वाला मस्त है ये। सो गाइस, तो पापा सबको प्यारे होते हैं, तो मुझे भी पापा ही प्यारे हैं, इसलिए मैं तो अपने रिंगटोन पे पापा की ही रिंगटोन लगा के रखूँगा। ठीक है, सो गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो मैं एक आपको नोटिफिकेशन सेट करके दिखा देता हूँ। देखिए, हम चलता हूँ, मैं नोटिफिकेशन साउंड में आ गया। मैं यहाँ पर मैं थोड़ा स्वाइप कर देता हूँ। मैं वाटर ड्रॉप पर तो नहीं रहा था, विशल लगा था। देखिए इसका वॉइस सुनते थे, देखिए वॉइस दोबारा सुनते। तो इसे सेट करने के लिए हमें इस पे, इस रिंगटोन की जो नोटिफिकेशन का जो टाइटल है उस पर क्लिक करना होगा। तो मैंने क्लिक कर दिया, तो अब होम के ऊपर आपको तो थोड़ा ज़्यादा तो गाइस मेरे को लगा होगा, तो थोड़ा ज़्यादा ऊपर आपको क्लिक करना है। देखिए, इतना भी ज़्यादा नहीं करना। तो ठीक है, ये है सेट बटन है ये, यहाँ पर इसे ये ऐसा बोल रहा है, तो हम सेट पर क्लिक करेंगे। देखिए, व्हाट ये पूछ रहा है, व्हाट वुड यू लाइक टू डू। ठीक है, तो सेट नोटिफिकेशन, सेट रिंगटोन, सेट अलार्म साउंड, सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन, सेव टू मीडिया फोल्डर। तो ठीक है गाइस, हम नोटिफिकेशन सेट करते हैं। सो गाइस, तो ये मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग्स की यहाँ से परमिशन दे रहा है, तो हम दे दिए। चलिए, अब दोबारा क्लिक करते हैं। सो गाइस, तो अब अपडेट हो चुकी है। ठीक है, ठीक है, इस तो हमने अपडेट कर चुके हैं। अब देख, अब मैं आपको एक बार सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ।
यहाँ से सेटिंग्स में हम बैक चलते एक बार। रॉकस्टार सेटिंग में चलेंगे हम। साउंड वाइब्रेशन में आ चुका हूँ। देखिए गाइस, ये है नोटिफिकेशन विशल यहाँ आ चुकी है, ठीक है। तो गाइस मैंने यहाँ पर देखिए रिंगटोन पे, ठीक है, रिंगटोन में मेरी देखिए आईफोन 13 लगी हुई है। शायद तुम आप सुनो भी सकते, चाहे मैं कुछ सुना देता। देखिए ऐसे देख सकते हैं, अभी बढ़ रही है अभी, ठीक है। तो ऐसे ही आप यहाँ पर लगा सकते हैं नए नए रिंगटोन्स और रोज बदल बदल के लगा सकते हैं या फिर तो आप क्या कहते हैं ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, पता नहीं क्या नाम है। मैं उस ऐप के बारे में कभी वीडियो लाऊंगा जिससे आप क्या हर नई कॉल पे हर अलग रिंगटोन हर, ठीक है, ऐसे ही लाएंगे। तो हम तो अब आ जाते हैं हम बैक यहाँ से। सो गाइस, तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। एंड जो चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर रोज़ 2 वीडियोस आती हैं, ठीक है। तो सो गाइस, तो मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। सो गाइस, बाय नहीं हुआ है।